ગુજરાતીમાં આપનું સ્વાગત છે. આપની સાથે હું છું મિત્તલ. નજર કરીએ મોર્નિંગ 100 પર. તો વિધાનસભાની ચૂંટણી પહેલા ગુજરાત આપને લાગ્યો મોટો છટકો. આપના મોટા નેતા ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુએ આપ સાથે છેડો ફાડ્યો. ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુ ફરીથી કોંગ્રેસમાં જોડાયા. મુખ્યમંત્રીનો ચહેરો આપે જાહેર કર્યા બાદ ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુ કોંગ્રેસમાં જોડાયા. ગુજરાત કોંગ્રેસના નેતા રઘુ શર્મા અને જગદીશ ઠાકોરે ઇન્દ્રનીલનું સ્વાગત કર્યું. 14 એપ્રિલ 2022 રોજ આપમાં જોડાયા હતા. કોંગ્રેસ પાર્ટીમાં જોડાયા બાદ ન્યૂઝ 18 સાથે ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુની વાતચીત. કહ્યું કે ઘરે આવવામાં મજા જ મજા છે. કોંગ્રેસમાં આવી સુકૂન મળ્યું. સાથે જ કહ્યું કે હું ધારાસભ્ય બનવા નથી માંગતો. ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુ પર આપની પ્રતિક્રિયા. ગુજરાત આપના પ્રમુખ ગોપાલ ઇટાલિયાના ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુ પર પ્રહાર. કહ્યું કે ઇન્દ્રનીલ મુખ્યમંત્રીનો ચહેરો બનવા માંગતા હતા. ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુએ 15 ટિકિટ માંગી હતી. આપના નેતા રાજપાલ ઝાલાના કેજરીવાલ પર ગંભીર આક્ષેપ. કહ્યું કે ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુનો આર્થિક ઉપયોગ કરાયો. ઇન્દ્રનીલ રાજગુરુ પાસેથી રૂપિયા ખંખેરવામાં આવતા હતા. ઇન્દ્રનીલનો ઉપયોગ માત્ર રૂપિયા માટે થતો હતો. ગુજરાત વિધાનસભાની ચૂંટણીમાં 7,13,738 મતદારોમાં વધારો થયો. 4,90,89,000થી વધારે મતદારો મતદાન કરશે. દરેક મતદાન મથકે ઈવીએમ અને વીવીપેટનો ઉપયોગ કરશે. રાજ્યમાં 182 મતદાન મથક દિવ્યાંગ માટે બનાવવામાં આવશે. દરેક વિધાનસભા મતવિસ્તાર દીઠ 7 મતદાન મથકોની મહિલા સંચાલિત સખી મતદાન મથક તરીકે રચના કરવામાં આવશે. 50% મતદાન મથકોનું લાઇવ વેબકાસ્ટિંગ કરાશે. વિધાનસભાની ચૂંટણીની જાહેરાત બાદ વલસાડનું વહીવટીતંત્ર સતર્ક. 5 બેઠકો પર 6,82,252 પુરુષ મતદાર તથા 6,43,863 મતદારો નોંધાયા. વલસાડ વહીવટીતંત્રએ ચૂંટણી માટે બનાવી એપ્લિકેશન. જીપીએસ સિસ્ટમ તથા ચૂંટણી અધિકારીઓની માહિતી મળશે. મતદારોને મતાધિકાર તથા મતદાન મથકની મળશે માહિતી. જીપીએસ લોકેશનની મળશે માહિતી. વિધાનસભાની ચૂંટણી જાહેર થતા પોરબંદર જિલ્લામાં તૈયારીઓ કરાઈ શરૂ. શાંતિપૂર્ણ ચૂંટણી યોજાય તે માટે અલગ અલગ અધિકારીઓને કામગીરી સોંપાઈ. અરવલ્લી જિલ્લામાં 849 સ્થળો પર બનાવાશે મતદાન મથક. 50%થી વધારે કેન્દ્રોનું થશે લાઈવ સ્ટ્રીમિંગ. 8,29,615 મતદારો આપશે મત. મહેસાણા બેઠક પર નીતિન પટેલને ટિકિટ આપવામાં લોબિંગ કરાયું. મહેસાણા નગરપાલિકા ભાજપના 36 નગરસેવકોએ સમર્થન કર્યું. ભાજપ મોવડી મંડળ સમક્ષ નગરસેવકોએ નીતિન પટેલને સમર્થન આપ્યું. કમલમમાં પ્રદેશ પાર્લામેન્ટરી બોર્ડની બેઠક યોજાઈ. મોટી સંખ્યામાં કાર્યકરો ઉપસ્થિત રહ્યા. ખાતુભાઈ પગીના સમર્થકો આવ્યા કમલમમાં. ચહેરા બદલવાની કરી રજૂઆત. દ્વારકાના કોંગ્રેસના 2 ઉમેદવારો દિલ્હી પહોંચ્યા. પાલામલિયા તથા વિક્રમ કંડોરિયા દિલ્હી પહોંચ્યા. અનિલ બરોતરિયાને પણ ટિકિટ આપવા કરી માંગ. હાઈકમાન્ડને મળી અને કરશે રજૂઆત. દાંતા વિધાનસભા બેઠકમાં કોંગ્રેસના ધારાસભ્ય નક્કી. કાંતિ ખરાડી રિપીટ થવાની શક્યતા. અંબાજી મંદિરમાં પરસિંહ સોલંકીએ કહ્યું આશીર્વાદ આપો તો જંગી બહુમતીથી ફરી ધારાસભ્ય બને. ભાજપ પાર્લામેન્ટરી બોર્ડની બેઠક યોજાઈ. બોટાદ, અમરેલી, ગાંધીનગર શહેર અને મહેસાણા બેઠક પરના ઉમેદવારો પર મંથન પૂર્ણ થયું. બેઠકના પહેલા દિવસે બનાસકાંઠા પર સૌથી વધુ થઈ ચર્ચા. ભાજપના ઉમેદવારોની પસંદગી માટે કવાયત. 47 બેઠકો પર 5-5 દાવેદારોની છણાવટ કરાઈ. 5 દાવેદારોમાંથી 3-3ની યાદી તૈયાર કરાશે. ભાજપે 58 બેઠકો પર મંથન કર્યું. ગાંધીનગરની 5, મહેસાણાની 7, અમરેલીની 5, બોટાદની 2 બેઠકો પર મંથન. અમદાવાદ જિલ્લાની 5, ભાવનગરની 7 અને નવસારીની 4 બેઠકો પર ઉમેદવારો થશે નક્કી. ભાજપની બેઠકમાં અમદાવાદ ગ્રામ્યની 5 બેઠકો પર થઈ ચર્ચા. સાણંદથી કનુ પટેલને રિપીટ કરાય તેવી શક્યતા. દસક્રોથી બાબુ જમના અને ધોળકાથી ભૂપેન્દ્રસિંહ ચુડાસમાની ટિકિટ કપાઈ શકે. ગીર સોમનાથ જિલ્લાના ગીર મધ્યમાં આવેલા બાણેજમાં માત્ર એક જ મતદાન મથક ઉભું કરવામાં આવ્યું. ચૂંટણી પંચ મતદાતા મહંત હરિદાસ બાપુ માટે ઉભી કરાયો મતદાન મથક. ચૂંટણી પંચ દ્વારા એક મતદાર માટે દરેક ચૂંટણીમાં મતદાન મથકની વ્યવસ્થા કરાય છે. અહીં 15 લોકોનો સ્ટાફ આવે છે. એક મત લેવા બાણેજ ગામ મતદાન મથક તેના મતદાનને લઈને વિશ્વવિખ્યાત બન્યું.
तो द्वारका में जिला कलेक्टर और चूंटी अधिकारी योजी प्रेस कॉन्फरेंस। द्वारका में योजना चूंटी ने लैने प्रेस कॉन्फरेंस। द्वारका जिला में कुल 652 मतदान मथकों। एक बूथ दरिया थी 4.3 नॉटिकल माइल दूर अजाण टापू पर आवेला 43 मतदारों बोट मार्फते दरियाई मुसाफरी करी मतदान स्टाफ ने मतदान मथके पहुंचाड़ाशे। खेड़ा जिला की विधानसभा चूंटी ने लेने तैयारी। जिला में कुल 1744 मतदान मथकों 233 हथियारों कस्टडी में लेवाया। गुजरात विधानसभा की चूंटी ने लेने दाहोद जिला वहीवटी तंत्र तैयारी आदरी। दाहोद में 1652 मतदान मथकों पर मतदान 15 लाख की वधारे मतदारों करशे मतदान। वडोदरा में चूंटी की जाहरात थता ज आचार संहिता अमली। वडोदरा में मुख्य चूंटी अधिकारी कलेक्टर राजकीय पार्टी आगेवानों साथे बैठक नु आयोजन। भरूच सांसदे दीकरी माटे मांगी टिकट। सांसदे सोशियल मीडिया में मुकी पोस्ट। पोताना अने पुत्री प्रीति वसावा माटे टिकट मांगी। वसावाए कहूं कि प्रदेश भाजपना निर्णय साथे अमे रहीशुं। आम आदमी पार्टीए गुजरातना मुख्यमंत्री पदना उम्मीदवार तरीके इसुदान गढ़वीनुं नाम जाहेर कर्युं। 16 लाख लोकोए इसुदाननुं नाम सजेस्ट कर्युं। मुख्यमंत्री पदना उम्मीदवार की घोषणा बाद भावुक थया इसुदान गढ़वी। कहूं कि राजनीति शोक नहीं मारी मजबूरी है। कहूं कि हूं खेडूत अने बेरोजगार अवाज बनवा कोशिश करीश। आम आदमी पार्टी सीएम उम्मीदवार ने जाहरात। राजकोट जेतपुर में कार्यकर्ताओं में भारे उत्साह। आम आदमी पार्टी कार्यकर्ताओं करी उजवणी। राजकोट विछिया में अपना उम्मीदवार तेजस गाजीपरा विरुद्ध लाग्या बेनर। स्थानिक उम्मीदवारों ने टिकट न आपवानी विरोधनो माहौल सर्जायो। खेड़ा में आम आदमी पार्टी में डखो वधु घेरो बन्यो। मातर में महेपतसिंह चौहान ने टिकट सामे नाराजगी। पार्टी छोड़ना ने टिकट अपाता स्थानिक नेताओं नाराज। अपना ज कार्यकरोए पक्ष विरुद्ध कर्या सूत्रोच्चार। पक्ष छोड़ेला ने उम्मीदवार बनावता बे जूथ बन्या। कार्यकरों ने राजीनामू आपी अपक्ष लड़वानी चीमकी। आप उम्मीदवार अल्पेश कथीरिया ने धार्मिक मालवीयाए चूंटी लड़वानी इच्छा व्यक्त करी। अल्पेश कथीरियाए सूरत अथवा तो गोंडल थी चूंटी लड़वानी इच्छा दर्शाई। इसुदान गढ़वी नाम जाहर थता कांग्रेस नेता भरतसिंह सोलंकी निवेदन। कहूं कि आम आदमी पार्टी गुजरात में खातु पर नहीं खुले। आ वक्त गुजरात में बनशे कांग्रेस की सरकार। भाजपा नेता भरत डांगरे आम आदमी पार्टी पर प्रहार कर्या। भरत डांगरे ट्वीट करी अने अरविंद केजरीवाल ने कर्या सवाल। कहूं कि केजरीवाल की फ्रेम में गांधीजी के सरदार केम नहीं दिखाता। भाजप नेता यज्ञेश दवे पण केजरीवाल पर प्रहार कर्या। ट्वीट करी अने केजरीवाल ने कर्या सवाल। संदेशानी फ्रेम में गांधीजी सरदार केम भूलाय। गांधीजी तथा सरदार नू अपमान करनार ने गुजरात माफ नहीं करे। महसाणा बहुचराजी में कांग्रेस धारासभ्य विरुद्ध होर्डिंग्स। पोस्टर में भरतजी ठाकुर ने कमाना नाम से संबोधिया। बहुचराजी धारासभ्य सत्ता दुरुपयोग कर उल्लेख। तो द्वारका में कांग्रेस की टिकट मे कतार। द्वारका बैठक में कांग्रेस में 6 दावेदारों दावा। कंजारिया अनिल वारोतरिया ना नाम हाल चर्चा में। कांग्रेस की टिकट कोने मळशे तेना पर सस्पेंस यथावत। कांग्रेस उम्मीदवारों की पसंदगी मंथन। स्क्रीनिंग कमिटीए पैनल बनावी सीईसी ने सौंपी याद। अमदावाद शहर और जिला की बैठक में मंथन। अमदावाद में कांग्रेस 4 धारासभ्य रिपीट थवानी संभावना। संभावित उम्मीदवारों साथे कांग्रेस नेतृत्वए करी टेलिफोनिक बातचीत। वडोदरा में चूंटी की टिकट मे ठगाए। कांग्रेस बे नेताओं साथे टिकट नामे आव्यो ठगाई नो कॉल। टिकट आपवा बदल मांगवामां आव्या रूपिया। वाघोड़िया रावपुरा बैठक में बे नेताओं पासेथी रूपिया मांग्या। सत्यजीत गायकवाड़ चंद्रकांत श्रीवास्तवे साइबर क्राइम में फरियाद नोंधावी। फोन करनार व्यक्तिए पोतानी ओळख राहुल गांधी ना पीए कनिष्क सिंह तरीके आपी। तो गांधीनगर ना वावोल में वेरहाउस में रखाया ईवीएम मशीन। फायर एलार्म वागता पाछळनुं कारण जाणवा खोलायुं वेरहाउस। वेरहाउस में फायर एलार्म वागवा मुद्दे कलेक्टरे कर्यो खुलासो। मॉइश्चराइजर ने पण कारणे वाग्युं हतुं एलार्म। कलेक्टरे समग्र घटनानी तपास करवानी वात करी। दिल्ली में 9 અને 10 નવેમ્બરે ભાજપની મળશે બેઠક। ગુજરાત ભાજપ અધ્યક્ષ અને પ્રભારી રહેશે ઉપસ્થિત। ઉમેદવારોના નામ પર થશે મંથન।
दिल्ली में कांग्रेस की महत्वपूर्ण बैठक उम्मीदवारों नाम पर अंतिम घड़ी मंथन 7 नवंबर बाद आ सके उम्मीदवारों की याद 90% नामों पर थी चुकी चूक्यू मंथन। प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी 6 नवंबरे चूंटणी प्रचार श्री गणेश वलसाड जिल्ला करते नानपौढ़ा में चार सभा ने संबोधे पीएम आगमन बाद भाजपा आगे तड़ामार तैयारी में लाग्या। नानपौढ़ा में पीएम की सभा में मुख्यमंत्री भूपेन्द्र पटेल भाजप प्रदेश प्रमुख सीआर पाटिल उपस्थित रहते आ साथ वलसाड जिला की भाजपा तमाम धारासभ्य प्रदेश भाजपा अग्रणी सभा में उपस्थित रहते। राज्य में चूंटणी की जाहरात बाद गुजरात राजस्थान ने छोड़ती चेकपोस्ट पर सुरक्षा वधाराई। बनासकांठा जिला पुलिस वड़ा अक्षय राज मकवाणाए चेकपोस्ट पर पहुंची परिस्थिति ताक मेळव्यो। राज्य में चूंटणी की जाहरात थता बनासकांठा पुलिस तंत्र एलर्ट। गुजरात राजस्थान ने छोड़ती चेकपोस्ट पर वधाराई सुरक्षा। जिला पुलिस वड़ा अक्षय राज मकवाणाए चेकपोस्ट पर पहुंची परिस्थिति ताक मेळव्यो। द्वारका विधानसभा चूंटणी ने अनुलक्षीने पुलिस पेट्रोलिंग बीएसएफ जवानों मळी खंभाड़िया पुलिस मथक विस्तार में गामों में पेट्रोलिंग आचार संहिता की अमलवारी माटे फूट पेट्रोलिंग। राजकोट गोंडल सिटी पुलिस तेमज पैरा मिलिट्री कमांडो द्वारा फ्लेग मार्च। कोई अनिच्छनीय बनाव न बने तेने लईने फ्लेग मार्च नु आयोजन। कड़िया लाइन बस स्टेशन रोड पर फ्लेग मार्च। राजकोट में चूंटणी की तारीखों जाहिर थता तैयारी शुरू कराई। पुलिस कमिश्नर तथा एसपी निरीक्षण में पेट्रोलिंग शुरू करायू साथ सीसीटीवी और विजिलंस की कामगिरी पर नजर रखाशे। राजकोट की सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स जवानों धोराजी पहुंचा। चूंटणी पूर्वे फूट पेट्रोलिंग तथा शहर रूट की मेड़ी महती। ग्राम्य जिला एसपी जयपाल सिंह राठौर की आगेवानी में सीआरपीएफ जवानों की फ्लेग मार्च योजाई। चूंटणी की जाहरात थता प्रचार की सामग्री बनावती फेक्टरी में कामकाज जोरशोर आरंभ। विविध पार्टी टोपी खीस टी शर्ट झंडा तथा स्टार नेताओं मोटा पोस्टर्स बनावा तैयारी शुरू कराई। आणंद में फेज टू एटले के 5 डिसेम्बरे योजाशे चूंटणी। कलेक्टर जणाव्या अनुसार 1810 पोलिंग स्टेशन कराशे उभा। महिलाओं माटे खास पोलिंग बूथ उभा कराशे। 50% मतदान केन्द्रों थशे लाइव स्ट्रीमिंग। अमदावाद में आगामी चूंटणी ने लईने पुलिस सतर्क। वेजलपुर पुलिसे हाथ धरी फूट पेट्रोलिंग। अलग अलग विस्तारों में तकेदारी भागरूपे फूट पेट्रोलिंग। मोरबी में झूलता पुल की दुर्घटना में सतत 5 दिवस बाद कार्यवाही पूर्ण कराई। घटना 5 दिवस सुधी राहत बचाव कामगिरी कराई। लोगों की मदद करना स्थानिकों तंत्र आभार मान्य। मोरबी में राजवी परिवार पुल दुर्घटना में दिवंगतों की आत्मा की शांति अर्थे योजना शांति यज्ञ। राजवी परिवार मृतकों परिवार ने 1,00,000 की सहाय की जाहरात। मोरबी झूलता पुल की दुर्घटना मामले मोटी कार्यवाही कराई। मोरबी दुर्घटना में नगरपालिका चीफ ऑफिसर ने सस्पेंड कराया। चीफ ऑफिसर प्रदीप सिंह झाला ने कराया सस्पेंड। मोरबी में पुल दुर्घटना मामले कार्यवाही कराई। सिविल हॉस्पिटल सुप्रिंटेंडेंट सामे कार्यवाही हाथ धराई। सुप्रिंटेंडेंट पास थी चार्ज आंचकी लेवायो। डॉक्टर दूधरेजिया पास थी चार्ज लई लेवामां आव्यो। मोरबी में उरेवाना डायरेक्टर जयसुख पटेल नु लोकेशन ट्रेक थयुं। जयसुख पटेल हरिद्वार में होवानी चर्चा। रविवार दुर्घटना बाद आखो परिवार फरार। मोरबी पुलिसे कड़क कार्यवाही शुरू करी। मोरबी झूलता पुल दुर्घटना में न्याय की मांग। असरग्रस्त न्याय समिति आप्यो आवेदन पत्र। मोरबी अधिक कलेक्टर ने पाठव्यो आवेदन। जवाबदारी सामे सामूहिक मानववध गुनो दाखल करवा मांग कराई। मोरबी में झूलता पुल दुर्घटना मामले राजकोट आईजी समक्ष कराई रजूआत। कांग्रेस अग्रणी आईजी समक्ष करी रजूआत। आरोपी में उरेवाना मालिक जयसुख पटेल नाम उमेरवा रजूआत। मोरबी में बनेल झूलता पुल दुर्घटना में असरग्रस्तों ने न्याय अपावा झूलता पुल असरग्रस्त न्याय समिति बनावामां आवी। झूलतो पुल दुर्घटना माटे जवाबदार ओरेवा कंपनीना मालिक अधिकारी सामे मानववधनो गुनो दाखल करवा मांग कराई। हाईकोर्टना निवृत्त जजनी अध्यक्षता में तपास करवानी मांग कराई। समग्र घटनानी तपास न्यायपूर्वक अने तटस्थताथी करवानी मांग कराई। साथ मृतकों परिवारजनों ने 25,00,000 अने इजाग्रस्त लोगों ने 20,00,000 वर्तन की मांग कराई। अमदावाद कांग्रेस नेता पार्थिव राजे राज्य सरकार पर कर प्रहार।
राज्य में बनी रहे ब्रिज तकलादी हुआनो कांग्रेस नो आक्षेप। कहूं कि अमदावाद सूरत भरूच में बनेला ब्रिज रातोरात तूटी पड़ा। कांग्रेस नेताए आवा ब्रिज बनावनार कंपनी और बिल्डरों ने कायम माटे ब्लेकलिस्ट करवानी मांग करी। बचाव में धारासभ्य सवारे ब्रिज लोकार्पण कर्यु और बपोरे स्लैब तूटी पड़ता सवाल उभा थया हता। सूरत इकोसेले 200 करोड़ जीएसटी ट्रांजेक्शन कौभाड पकड़ू। अमदावाद सूरत राजकोट मोरबी जूनागढ़ भावनगर में दरोड़ा पड़ा। 12 आरोपी की करी धरपकड़। 21 कंपनी उभी करी खोटा बिलो बनावी इनपुट टैक्स क्रेडिट लेवाती। जयरे राजकोट में सरकारी नौकरी बदले ठगाई करना झड़पाया। सरकारी नौकरी आप बहाने 79,000 की करी ठगाई। 15 दिवस की तालीम 9,850 रूपया गूगल पे कराया। अमदावादना चांदखेड़ा विस्तार में युवक मृतदेह मळ्यो। शमशान गृह नजीक आवेला तळाव में मळ्यो मृतदेह। पुलिसे गुनो नोंधी तपास हाथ धरी। राजकोटना जेतपुर में किशोरीए गळे फांसो खाय आपघात कर्यो। 16 वर्षनी किशोरीए जीवन टूंकाव्यु। मृतदेह ने पोस्टमोर्टम माटे हॉस्पिटल मोकलायो। पुलिसे आगळनी तपास हाथ धरी। जूनागढ़ में लीली परिक्रमा विधिवत रीते प्रारंभ। साधु संतों की हाजरी में परिक्रमा प्रारंभ करायो। भवनाथ विस्तार में आवेल महंत इंद्र भारती गेट पास थी परिक्रमा प्रारंभ करायो। कार्तक सूद एकादशीए शुरू थती आ परिक्रमा पूनमे पूर्ण थशे। आ वर्षे मोटी संख्या में श्रद्धाळुओ पहुंचता एक दिवस पहला ज अनेक लोकोने परिक्रमा माटे प्रवेश अपायो हतो। साबरकांठा में हिम्मतनगर मार्केटिंग यार्ड में मगफड़ी की आवक में वधारो। खेड तस्या रोड पर 3-3 किलोमीटर की लांबी लाइनों लागी। 1100-1600 सुधीना सारा भाव मळता खेडूतों में खुशी। मगफड़ी की आवकना कारण सींगतेल भाव स्थिर। सीजन में डब्बा भाव 2,750 पर स्थिर। पामोलीन तेल भाव में 35 वधारो। मगफड़ी की आवक सामे निकाल न थता आवक बंद कराई। राजकोटना धोराजी में प्लास्टिक प्रोसेसना उद्योगकारों की आवनारी सरकार पासे मांग। सरकार प्लास्टिक रीप्रोसेस उद्योगकारों की प्राथमिक सुविधाओं अपावे। प्लास्टिक ना वेस्ट पर जीएसटी नाबूद करी वीजड़ी में सबसिडी आपे तेवी मांग करी। अरवली में भ्रष्टाचार आचरवा मामले बायडना रणेची गामना सरपंच सामे कार्यवाही। जिला विकास अधिकारीए सरपंच भरतभाई कांतिभाई पटेल ने होद्दा पर दूर कर्या। 13 मुद्दा में गैररीति आचरी होवानु सामे आव्यु। आणंद में महेश्वरी परिवार ने भारतीय नागरिकता मळता आनंद नो माहौल। महेश्वरी परिवार ना पूर्वजो पाकिस्तान ना सिंध प्रांत ना थरपाक में रहता था। 2009 में आवेला आ परिवार ने 2019 में भारतीय नागरिकता की मान्यता। तो राजकोट में धारासभ्य गोविंद पटेल ना पीए ना मित्र साथ छेतरपिंडी। सरकारी नौकरी आपवाना बहाने 79,000 ने छेतरपिंडी। गुना में 2 आरोपी झड़पाया। साइबर क्राइमे बधु तपास हाथ धरी। कच्छ में भूज खावड़ा मार्ग पर अकस्मात सर्जायो। एसटी तथा ट्रेलर वच्चे अकस्मात। 2 लोको इजाग्रस्त थता हॉस्पिटल खसेड़ाया। धोरी फाटक पास अकस्मात की घटना बनी। बनासकांठा रामपुरा चौकड़ी पास ट्रेक्टर की पाछल लोडिंग रिक्षा अथड़ाता अकस्मात। रिक्षा में सवार 2 युवक गंभीर रीते इजाग्रस्त थया। अकस्मात में इजाग्रस्तों ने हॉस्पिटल में खसेड़ाया। राजकोट में खीजड़ावाड़ा रोड पर पार्किंग की जगह में एक साथ 3 कार सड़गी। बनाव बनता लोकोना टोळे टोळा उमटी पड़ा। जयरे फायर ब्रिगेडे आग पर काबू मेळव्यो। राजकोट में गैस लीकेज की आग लागता 2 बाळको सहित 3 लोग दाज्या। शापर में वजूर परिवार घर में गैस सिलिंडर लीकेज थयो। श्रमिक परिवार इजाग्रस्त थता हॉस्पिटल खसेड़ायो। बनासकांठा पालनपुर में 3 वर्ष की बाळकी साथ दुष्कर्म। गामना युवके बाळकी ने शाळा में लई जई आचर्यो दुष्कर्म। बाळकी की सारवार माटे हॉस्पिटल में खसेड़ाई। पंचमहाल शहरा पोलिस स्टेशन नो एएसआई लांच लेता झड़पायो। जामीन करावी आपवा मांगी हती। 9,000 नी लांच। एएसआई लांच लेता एसीबी ना हाथे रंगे हाथे झड़पायो। आरोपी ने एसीबी नी ट्रेप नी जाण थता लांच ना नाणा गटर में फेंक्या। एसीबी नी टीमे महामेहनते लांच ना रूपया गटर माथी रिकवर कर्या। हाल एसीबी आरोपी एएसआई ने डिटेन करी आगळनी कार्यवाही हाथ धरी। अमदावादना सरदार बाग में एमडी ड्रग्स साथ एक आरोपी की धरपकड़। आरोपी पास थी 50,000 ड्रग्स झड़पायू। एमडी ड्रग्स आपनार 2 आरोपी वॉन्टेड। पुलिसे बधु तपास हाथ धरी। अमदावादना सिंधु भवन रोड पर स्टंट बाजी करवी भारे पड़शे। झोन 7ना डीसीपीए स्टंट बाजी करनारा सामे स्पेशियल टीम की रचना करी। सांजना 8 वाग्या थी रात्रिना 12 वाग्या सुधी एसजी हाईवे पर पुलिस तैनात रहेशे।
स्पेशियल टीम में एक पीआई और सात पुलिस कॉन्स्टेबल उपस्थित रहेशे। पुलिस अत्यार सुधी 5000 जेटला वाहनों चेकिंग कर्यू तो 5 लाख रूपया जेटलो दंड पण वसूल कर्यू, जयरे 200 जेटला वाहनों डिटेन कर्या। अमदावाद में युवके पैसा की लालच में पोताना सहकर्मी ने छरी ना खा मारी हत्या करी। दिवाळी बोनस का पैसा सहकर्मी पासे होवानी जाण थता ट्रेप गोठवी युवक की हत्या करी। 5000 रोकड़ा और मोबाइल लूटी फरार थयो। अमदावाद में निकोल पोलीसे बोगस कॉल सेंटर झड़पी पाड्यू। कॉल सेंटर में अमेरिकन नागरिकों ने लोन भरवाना नामे धमकावता हता, बैंक एकाउंट बंद थई जशे तेवी धमकी आपी रूपया पड़ावता हता। कॉल सेंटर केस में पारस दुबे और गोविंद पंचाल ने निकोल पोलीसे धरपकड़ करी। कॉल सेंटर में लीड आपनार आदित्य दुबे सहित अन्य लोगों ने पण वॉन्टेड जाहिर कराया। पोलीसे वधु तपास हाथ धरी। अमदावादना साणंद में भीषण आग लागी। अचंता इंडस्ट्रीयल एस्टेट में प्लास्टिकना गोडाउन में आग लागी। बीड़ी सिगारेटना कारणे आग लाग्यानुं अनुमान। फायर ब्रिगेड की गाड़ियों आग बुझावामां लागी। 2 वर्ष बाद गीर सोमनाथ में कार्तिकी पूर्णिमाना मेळानुं आयोजन करायुं। मेळा दरमियान मंदिरना समयमां फेरफार करायो। 5 दिवस सोमनाथ मंदिर रात्रे 11 वाग्या सुधी दर्शन माटे खुल्लुं रहेशे। 5 दिवसीय मेला में दुर्घटना न सर्जाय ते माटे सलामती भागरूपे फायर फाइटर की टीम ने स्टेन्ड बाय रखा। मेला में अनेक दुकानों ने खाणीपीणी स्टॉल रखाया। लोगों की सुविधा माटे तमाम प्रकार की व्यवस्था कराई। दीपड़ो वेरावल की कंपनी में घुसता कर्मचारी थया दौड़ता। जीआईडीसी की फिश कंपनी में दीपड़ाए नाख्या धावा। 1.5 कलाक सुधी दीपड़ो कंपनी में रहो, जयरे वन विभाग की रेस्क्यू टीम घटनास्थले पहुंची तपास हाथ धरी। गीर सोमनाथ ना तालाला में दीपड़ाए श्वान पर हुमलो कर्यो। सामे श्वाने पण कर्यो वळतो हुमलो। श्वाने दीपड़ाना गड़े चौंटी जई अने दीपड़ा पर कर्यो हुमलो। समग्र घटना सीसीटीवी में कैद। अमरेली में राजूलाना रामपरा गाम में घुसियो सिंह परिवार। शेरीओ में लटार मारतुं देखायुं सिंह टोळुं। समग्र घटना सीसीटीवी में कैद। तो राजकोट में गोंडलना चोरडी गामे आगामी 6 नवम्बर दिवसे विराट वैष्णव महासम्मेलन योजाशे। वैष्णव संप्रदाय संकुल श्रीकृष्ण संस्कार वर्ल्ड नु खातमुहूर्त करशे। सम्मेलन में आश्रे 75,000 भारत तथा विदेश माथी लोको जोड़ाशे। भावनगर शहर और जिला गोहिलवाड़ राजपूत समाज की महिलाओं विधानसभा की चूंटणी माटे टिकट की मांग करी। राजपूत समाज की महिला आगेवानो राजपूत समाज प्रमुख वासुदेव सिंह गोहिल सहित समाज अग्रणी पत्रकार परिषद योजी मांग करी। भावनगर में 6 नवम्बरे समूह लग्नोत्सव में पीएम मोदी उपस्थित रहेशे। मारुति इम्पेक्स परिवारे कर्यू 552 पिता विहोणी कन्याओं सर्वज्ञातीय समूह लग्नोत्सव आयोजन। मारुति इम्पेक्स परिवार उद्योगपति सुरेश लाखाणी करशे 552 कन्याओं कन्यादान। समूह लग्नोत्सव में पीएम मोदी सिवाय राज्यपाल सहित राजकीय अग्रणीओ पण उपस्थित रहेशे। राजकोट में गैस लीकेज थी आग लगता 2 बाळकों सहित 3 लोको दाज्या। शापर में मजूर परिवार घर में गैस सिलिंडर थयो लीकेज, इजाग्रस्तों ने होस्पिटल खसेड़ाया। सुरेन्द्रनगर सायला गाम ने पानी पूरु पाड़ता थुरियाड़ी डेम में पानी की अछत सर्जाई। डेम में मात्र 30 दिवस चाले तेटलू ज पानी बच्यू। आगामी समय में सायला गाम में जल संकट उभू थाय तेवी शक्यता। सायला गामना सरपंच सहित आगेवानोए तात्कालिक पाणी पूरु पाडवा तंत्रने रजूआत करी। सायला गाममां 10 થી 12 દિવસથી પાણી કરાય છે વિતરણ। અગાઉ પણ પાણી પ્રશ્ને અનેક રજૂઆત કરવામાં આવી છે। સુરતમાં શ્વાન પર અત્યાચારની ફરિયાદ। શ્વાનને દંડા વડે માર મારતા મહિલા પોતાના ઘરે લઈ ગઈ। લોકોએ મહિલાના ઘરે જઈ અને શ્વાનને માર માર્યો। મહિલાએ સોસાયટીના લોકો વિરુદ્ધ પોલીસ ફરિયાદ કરી। મહેસાણા જિલ્લા ચૂંટણી અધિકારીએ યુજી પ્રેસ કોન્ફરન્સ। एसपी ने अधिक कलेक्टर की हाजरी में जिला कलेक्टरे प्रेस नु आयोजन कर्यु। जिला मतदारों ने मतदान मथकों विषे माहिती आपी। तो जिला में 1800 થી વધારે मतदान मथकों पर कुल 17,30,345 मतदारों मतदान करशे। प्रत्येक उम्मीदवारों खर्च की मर्यादा 40 लाख रहेशे। आ सहित कुल 194 टीम मतदान मथकों पर तैनात रहेशे। गुजरात में विधानसभा चूंटणी में आचार संहिता लाग्या बाद पुलिस की कार्यवाही। आंतरराज्यीय सरहद पर 132 चेकपोस्ट उभी कराई। गैरकायदेसर हथियार हेराफेरी रोकवा कार्यवाही हाथ धरी। चेकपोस्ट पर एसआरपीएफ स्थानिक पुलिस टीमों तैनात कराई।
अरवली में चूंटणी व्यवस्था ने लईने जिला कलेक्टरे प्रेस कॉन्फरेंस योजी। जिला में मतदारों और मतदान मथक ने लईने माहिती आपी। जिला में चूंटणी प्रक्रिया पारदर्शक रीते योजाय ते माटे तंत्र सज्ज। अरवली जिला में 82,09,615 मतदान नोंधाया। जिला में कुल 849 स्थलों 1,062 मतदान मथक पर मतदान थशे। 50% मतदान मथकों पर वेबकास्टिंग कराशे। सीसीटीवी थी सज्ज। 10 चेकपोस्ट पर वॉच रखाशे। राजस्थान में कोटाना डकनिया तलाव स्टेशन टूंक समय में पुनः विकास करते। भारतीय रेलवे 40 रेलवे स्टेशनों पर स्टेशन रीडेवलपमेंट कर रही है काम। पुनः विकास माटे टेंडर आगामी 5 महीना में आपवामां आवे तेवी शक्यता। पुनः विकास में विशाल छत, प्लाजा, फूड कोर्ट, वेटिंग लॉन्च, बाळकों माटे रमवानो विस्तार, स्थानिक उत्पादनों माटे जग्या जेवी सुविधाओ उभी कराशे। मुसाफरो माटे अत्याधुनिक सुविधाओ साथे इंटेलिजेंस बिल्डिंग विकसावाशे। तो समाचारों में हाल बस आटलू ज, मने रजा आपशो। नमस्कार।